चलिए आज हम लोग देखेंगे स्पाइडरमैन का कचूमर कैसे बनेगा। चलिए देखते हैं। स्पाइडरमैन आ चुका है। इसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर नहीं करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 3 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माँ दुर्गा लिख देना। अब इसका कचूमर बनेगा।